अरे पिछवा है, पीछे वाला खोलियो। का हाँ उधर ही पूरा फुल है माटी 8-9 थोड़े पंड आए तो खूब आई यही 200 में लगा दी। मैं पहले कचरा तो नहीं फेंकेगा उस्ताद, ऐसा बगल ही कह दी हूँ ना। अरुण भाई भरे के बाद में थोड़ी देर और चला जाए कि कचरा जो और बचा तो निकल जाए बाहर। थोड़े निकल दियो, कचरा निकल जाए अंदर का। हाँ